توصي يا سيدي بعض قوات، توصي يا سيدي بعض المكان خالص. جس کے وزیراعظم کو کچھ پتہ بھی نہیں کہ پاکستان کس طرف جا رہا ہے، پاکستان کے عوام کس طرف مبتلا ہے، ان کے لیے اپنا گزارا کرنا مشکل ہو رہا ہے روزانہ، آٹا دال چینی دوائی کرایہ، اس کے خرچے پورا کرنا ایک عام آدمی کے لیے کس قدر مشکل ہو رہا ہے. میں کہتی ہوں کہ آج پاکستان کے لوگوں کے لیے کبھی جانا مشکل ہوتا ہے کیونکہ کسی کے پاس کرایہ کی پیسے نہیں. ادویات کی قیمتیں مریضوں کی پہنچ سے دور ہو چکی ہیں اس نئے پاکستان. ہمارے کسان اور کاشتکاروں کی زندگی کی جو ہے وہ مصیبت بنا دی ہے کیونکہ اتحاد تک اس کا نئے پاکستان ہے. داخلی پالیسیز کیا ہیں، خارجہ پالیسی کیا ہے، خارجہ پالیسی کا بہت عرصے بعد اس وقت پاکستان ایک بالکل ایسی حیثیت پہ کھڑا ہے کہ پاکستان کی کوئی حیثیت نہیں ہے. موجودہ وزیر اعظم کہا کرتے تھے کہ پاسپورٹ کی بہت عزت ہوگی جب نیا پاکستان کا ہوگا. پاکستان کے پاسپورٹ کی آج 2% کی عزت پوری دنیا میں آ جائے. پاکستان جدھر بھی پاکستانی رہتے ہیں ان کو کوئی قسم کی عزت سے نہیں، کیونکہ ان کے ملک کے حکمران جو ہیں وہ اپنے ملک کے لیے ایسی پالیسیز نہیں رکھتے ہیں جو ملک کے لیے فائدہ مند. کہا کرتے تھے کہ باہر سے نوکریاں لینے پاکستان، جس وقت وہ باہر جو لوگ نوکریاں کر رہے تھے ان کو بھی فائر کر کے پاکستان واپس بھیجا جاتا ہے. ہمارے تاجر پریشان ہیں، ہمارے کسان پریشان ہیں، مزدور پریشان ہیں، بڑے طالب علم پریشان ہیں. تعلیم کی جو صورتحال ہے اس میں تعلیم جو فیسیں ہیں وہ کل نکال دیں گے، یہ ناقابل برداشت ہے. صحافیوں کے لیے یہ ملک ایک قسم کی جیل بنا دی گئی. جو صحافی حکومت کو تنقید کرتا ہے، جو صحافی حکومت کی کارکردگی کو تنقید کرتا ہے اس کو فوراً جو ہے اس کے اوپر مقدمہ بنا دیا. تو موجودہ جو حکمران ہے وہ اس کو میں سیاسی جماعت نہیں کہتی، یہ متغیر مافیا. متغیر مافیا کون ہوتا ہے کہ آپ اس کے اوپر بات کریں وہ فوراً آپ کے اوپر جتھا چھوڑ دیتا ہے، آپ کے اوپر دعویٰ ہو جاتا ہے، چاہے وہ صحافی ہو چاہے وہ عوام ہو. آپ عوام دیکھیں کہ عوام احتجاج کے لیے نکلے تو فوراً پولیس کو بلا لیا جاتا ہے، ڈنڈوں سے کنٹینرز رکھ لیے جاتے ہیں. اور میں یہ بھی کہتی ہوں کہ یہ پچھلی حکومت میں بھی احتجاجوں کے ساتھ ایسا ہوتا تھا، پاکستان کے لوگوں کے ساتھ ایسا ہوتا تھا، اساتذہ کو مارا جاتا تھا، طالب علموں کو مارا جاتا تھا، سرکاری ملازمین پر لاٹھی چارج ہوتا تھا. یہی بات جو ہے وہ سندھ میں ہم نے اساتذہ کے اوپر لاٹھی چارج ہونے کا، خواتین پر بھی احترام نہیں ہوتا اس لاٹھی چارج. آج کل کچھ سیاسی جماعتیں ہیں وہ حکومت کا تختہ اڑنے کی بات کر رہی ہیں، تختہ اڑنا چاہیے حکومت میں اگر غیرت ہوتی. موجودہ وزیر اعظم نے کہا تھا کہ اگر 5 مہینے کے بعد کیا وزیر اعظم استعفیٰ دوں تو میں اتنا غیرت مند ہوں استعفیٰ نہیں دوں. تو ہم نے دیکھا کہ جس طرح ہمارے وزیر اعظم نے جھوٹ کے ریکارڈز پہلے بھی قائم کیے ہیں، اور مومن جھوٹا نہیں ہوتا، ہر بات پہ جھوٹ، ہر بات پہ قوم کو گمراہ کرنا. تو اس وقت جو ہے ہمارا وزیر اعظم سے ہمارے وزیر اعظم کو پوری قوم کے لیے پوچھتی بات کچھ ہے. تمہارا یہ جنازہ تو نہیں کہ اتر نہیں سکتے ہو جس طرح ان کا شیئر بازار میں چل نہیں ہوگا، لیکن یہ کرسی ہے وزیر اعظم صاحب آپ، یہ آپ کا جنازہ نہیں کہ آپ اس سے اتر نہیں سکتے. پوری قوم آج آپ سے مطالبہ کر رہی ہے، اور حکمرانوں میں اگر اتنی غیرت ہوتی، تھوڑی سی
دوسری جماعتیں بھی نون لیگ ہو یا دوسری جماعتیں بھی اس وقت جس طرح کہتے ہیں کہ دور کے ڈھول سہانے تو سندھ کے حکمران جو ہے وہ پنجاب آ گئے ہیں، پنجاب کے لوگوں کو سندھ کے حکمران قدر نہیں کر رہے، وہ سندھ کے لوگوں کو پتا ہے، وہ سندھ کے لوگوں نے وہ دردناک عذاب ان کی کارکردگی میں پھنسا ہے کہ آج تک وہاں پہ ہسپتالوں کی حالت دیکھ رہے ہیں، سندھ بدترین صورت حال، کرپشن کی بدترین صورت حال، نکاسی کی بدترین صورت حال، اسکولوں میں جانور بندے ہوئے سندھ. تو پالیسی اب یہ ہے، میرے خیال سے باریوں کا سلسلہ پیپلز پارٹی میں شروع ہو گیا ہے، پیپلز پارٹی کے لوگ پنجاب آ گئے ہیں اور پی ٹی آئی والے پورے پاکستان کو چھوڑ کر سندھ چلے، کیونکہ سندھ کے لوگوں کے لیے، سندھ کے لوگوں کے لیے ایک رہی نہیں چلا. تو بات یہ ہے کہ یہ فراڈ جو ہے یہ پاکستان کے لوگ پر میڈیا اور وہ سب کچھ بول رہے ہیں، ان شاء اللہ اس فراڈ میں پاکستانی لوگ جو ہے پشاور دھماکہ ہوا، پشاور دھماکے میں مجھے افسوس ہے کہ نہ تو پیپلز پارٹی کا لیڈر پشاور دھماکے کے علاوہ ان کے پاس آئے، نہ نون لیگ کی جو مریم نواز ہے نہ کسی اور جماعت، وزیر اعظم ہو گیا کوئی کسی کو توفیق نہیں، اور اس وقت کی صورتحال میں پاکستانیوں کے ساتھ دہشت گردی کا شکار ہے، آپ تو خیر دیکھیں کہ آپ تو خیر فوج کی قربانی کو بھی نہیں مانتے، ہمارے سیاسی لیڈران ہیں وہ تو فوج کی قربانی کو بھی نہیں مانتے، ہمارے فوجی کو روزانہ سر خطاب پیشتے ہوتے ہیں پاکستان کو، ہمارے سیاسی جماعتیں اپنے جو چوری کی دولت ہے اس کو بچانے کے لیے، جو پور کی دولت ہے اس کو بچانے کے لیے، کرپشن کو بچانے کے لیے وہ فوج کے اوپر بھی حملہ آور ہو جاتے ہیں، اور اپنے فالوورس کو بھی کہتے ہیں کہ آپ اداروں کی طرح پاؤ، ہونا یہ چاہیے تھا کہ پاکستان کے جو سیاسی جماعت کے لیڈرس ہیں وہ یہاں پر آئے اور پشاور کے لوگوں کے ساتھ بیٹھتے کا ذکر کرتے، اس سے آپ فلوس کا پتہ چلتا، لیکن جس طرح آر کو اسکول کے واقعی میں ہمارا کوئی لیڈر موجود نہیں تھا، میں اپنی بات نہیں کرنا چاہتی، میں اس کو ایم ایل اے تھا، کوئی نہیں تھا اس کے آر کو اسکول کا جب وقت ہے وہ بچوں کی طرف سے دکھائی کر رہی ہے، تو میں عائشہ کلالئی وہاں پر پہنچی، میں نے بچوں کی لاشیں خود اپنے ہاتھ کھول دیں، میں والدین کے ساتھ ان کے بچوں کی لاشیں اٹھا دی، اس وقت وزیر اعظم نواز شریف تھا اور پی ٹی آئی کی اس صوبے میں حکومت جس کا چیئرمین امام خان تھا، کسی کو بتایا اور اس تک غیر صورتحال مجھے لوگ کہتے بھی ہیں کہ آپ دھماکے کی جگہ پر پہنچ جاتے ہیں اس کے بعد تو دوسرا دھماکہ بھی ہو سکتا ہے، تو میں نے صرف یہ کہا کہ زندگی اور موت صرف اللہ کی بات ہے، ایک مومن کا ایمان یہ ہوتا ہے کہ وہ اللہ پر یقین رکھتا ہے، اللہ پر توکل کرتا ہے، مجھے بہت سارے لوگوں نے کہا کہ ابھی آپ وفاقی وزیر ہوتی ہیں، کیونکہ لوگوں کی یہ ذہنیت ہے کیا ابھی اقتدار میں ہوتی ہیں، ابھی آپ مزے میں ہوتی ہیں، بات یہ ہے کہ تاریخ کو آپ اٹھا کر دیکھیں، تمام پیغمبروں کو آپ دیکھیں، اس کے بعد جتنے بھی کسی بھی معاشرے میں کسی بھی ملک کے کسی بھی ریفارمس اس میں کوئی انقلاب نہیں آیا تو وہ اس نے مشکل راستے کا انتخاب کیا، اس نے حق کی بات کی اور حق والا ہمیشہ شروع اکیلا ہو گیا، اور اللہ تعالیٰ جو ہے
hanno aspettato. Alla fame di chat di piaio c'è la linea Giorgio Batti di Apri, c'è spelle e che va dove lo può versare il me ne ho soltanto parlato di piccere con voi perché il momento che ho il partito per la migliorata hai c'è la linea qua in salto che è da dentro Transparency International di Joe Report People's Party che piccia di ti Joe Report e lì che piccia di ti di zero di uno che piccia di ti Joe non ha subito che piccia di ti poi di report UGI di uno che piccia di ti Pisawan ni biar tiba nanti kita zat, jangan tak istana kita zat. Apa ni traffic terus out, istana tu apa ni doctor city tu apa lagi kami, office city tu apa lagi kami. Apa istana tu itu tahu teri kita zat lagi, suri organize lagi. Tapi apa tu ni kita macam nama syarif ni besar berat kami dalam jangan tak istana. Tu kami kaya di China ni. Tu kerja ni kerja World Bank se kerja ni kerja Asian Development Bank se kerja ni kerja China se kerja ni kerja. और वो आवाज़ को मत भूलो, अरे वो खरबोल गए, एक दिया पिशाव, और उसने जो पिशाव पहले से तंग सबके उसको आ गया, और दिया तो एक से लोग ऐसी सोचते हैं कि पांच किंतु के लोग खुद इंदा तो लेकिन ये बन जाएंगे किसी दिन किसी के बन गए होंगे, ब्लैकलिस्ट ठेकेदार को मैंने ठेका दिया हुआ था ये थी साफ ये को बात रूस से भीख मांगो, आईएमएफ से भीख मांगो, वर्ल्ड बैंक से भीख मांगो और फिर कौन को कुछ खबर नहीं सुना रही है, हम भीख लेकर आ गए और भीख की एक और किस्त हमें आगे मिलने वाली है अब उस भीख मिलने में जो बिजली और गैस की कीमतों में इजाफा हुआ है आज एक एक पांच स्केल के सरकारी मुलाजिम या एक मजदूर के पीछे 10,000, 12,000 का बिल आता है। वो बिल को कहाँ से देगा? गैस तो है वो इसमें तो कुछ खबरें सुना दी कि गैस खत्म हो गई है, ये भी कुछ खबरें गैस खत्म है। गैस लोड शेडिंग है, बिजली लोड शेडिंग है, गैस और बिजली की कीमतों को आगे करके देखने पर रोजाना आप ज्यादा आपने जो कहा था कि हम पाकिस्तान के उधर की बसाई से बिजली बनाएंगे तो कहाँ चले? वो हमें इस वक्त तक जो है वो पाकिस्तान के बारे में सब कुछ नहीं था उसे कि आयशा बिलाले ने जो कहा था वो बिल्कुल सही कहा था। पाकिस्तान में एक चीज बढ़ी है महंगाई बढ़ गई है, खर्चदारी बढ़ गई है और भिखारी बढ़ गए आप जगह जगह भिखारी नजर आए पाकिस्तान का वजीर आजम की भिखारी है और पाकिस्तान की सड़कों पर भी आपको सारे लोग भिखारी नजर आएंगे क्योंकि गुजारा नहीं हमारे जो नौजवान हैं वो मायूसी का शिकार है इस वक्त उनको नौकरियां नहीं मिल रही और लोगों की वजह से मेरे विषय के बारे में मायूसी का शिकार हो गए मनशियात का शिकार मनशियात का शिकार तो पाकिस्तान की आवाम से मैं सिर्फ ये कहना चाहूंगी कि इस वक्त चोर जो है एक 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 बड़ा एक चोर बैठा हुआ है कुर्सी के ऊपर बाकी चोर जो है वो उसको उतार नहीं निकाल कर ठीक है हम चाहते हैं कि जो चोर कुर्सी के ऊपर बैठे हैं वो उतर जाए चोर निकल रहा बल्कि डाकू निकल रहा क्योंकि तीन चार साल में जितनी चोरी की वो तारीफ लेकिन जिस तरह की पसोपेश ऑपोजिशन कर रही है अदब एतमाद करने के और हुकूमत को गिराने में तो हमारा क्वेश्चन ये है हमारा सवाल ये है ऑपोजिशन से कि ऑपोजिशन इतना डिले क्यों कर रही है ऑपोजिशन इतना मोहलत क्यों दे रही है हुकूमत को कि वो अदब एतमाद क्यों नहीं पेश कर रही अदब एतमाद उन्होंने अभी तक क्यों पेश नहीं किया हुकूमत को आवाम मजीद बर्दाश्त नहीं कर सकती आप रोजाना मीटिंग करते हैं बैठक लगाते हैं आप
बड़ी बात है कि आप इस्तीफे क्यों नहीं देते आप पार्लियामेंट से? आप जब इस्तीफे देंगे पार्लियामेंट से, सूबाई असेंबली से, नेशनल असेंबली से, सेनेट से, तो ये हुकूमत तो एक मिनट में गिर जाएगी। तो ये अपोजिशन कौन सा गेम आवाम के साथ खेलते हैं? ये बारियों वाला सिस्टम है। इस वक्त भी बारी का सिस्टम फिक्स हुआ है पीटीआई और पीपल्स पार्टी की तरफ। तो बारी वाला जो सिस्टम है इसको मैं बताना चाहूंगा कि आवाम कम चोर ज्यादा चोर है। हाँ, वो कम चोर था, ये ज्यादा चोर है। ये जो रवैया है ये आवाम को छोड़ना पड़ेगा। ये आवाम को इस बात को, इस रवैये को छोड़ना पड़ेगा। दूसरी बात यह है कि बड़े बड़े दूसरों बड़े बड़े मकलात से निकलने वाले लोग आपके लीडर नहीं हो सकते। जो बड़े महल में रहता है, जिसने कभी बाजार से सौदा नहीं लिया, जिसको आपकी मोटरसाइकिल में जब आप तेल भरवाते हैं उसके रेट का नहीं पता, जिसको जो बिजली का बिल नहीं देता, जो खुद कमाता नहीं है, उसको कैसे पता चले उसको गर्मी की तकलीफ का नहीं पता, सर्दी की तकलीफ का नहीं पता, निकासी आपसे कितना मसला होता है उसका नहीं पता, तालीमी निज़ाम से क्या मसला होता है उसको नहीं पता, तो आपके मसाइल क्या है? मोरू सी सियासत इस वक्त पाकिस्तान में आप देख रहे हैं। हर पार्टी ने अपना जानशीन जो है वो आगे कर दिया। हर पार्टी ने आज जानशीन जो उसके वालदेन की लेगेसी को लेकर उसका बेटा उसको या बेटी उसको आगे कर दिया। ये कोई बादशाह नहीं पाकिस्तान का। और पाकिस्तान के आवाम को भी देखना पड़ेगा कि बड़ी गाड़ी और महंगा से निकलने वाले लोगों से मुतासर होना शुरू। मैं पाकिस्तानी आवाम से ये भी कहती हूँ कि जब इनके जलसों में जाएंगे कि लोगों ने बड़ा पैसा आप लोगों का है, बार बार इंतजार में आया है, आपके पैसों से ये जायदादें बनी हैं, आपके पैसों से इनके महलात बने, हर जगह पर इनके महलात बने हैं, वो आपके पैसों से बने। इससे पहले आप इनका तारीफ देते हैं कि वो बस कुछ नहीं। तो जब इनके जलसों में जाए तो कम अज कम ये कर लें कि कहें कि हमें 10-10 हज़ार रुपये आप दें, 20-20 हज़ार रुपये दें, या 1-1 लाख रुपये देते हैं, उसको हम आपकी कर देंगे, तब जो है हम आपकी बात सुनेंगे, वरना हम आपकी बात नहीं सुन सकते। हमारे और मसाइल में हमें रोजी कमाना है, बच्चों की हमारा मुस्तकबिल हमें तारीक नजर आ रहा है, हम उसके पूरे रास्ता ढूंढने की कोशिश कर रहे हैं। आजमाए हुए को आप दोबारा जो इंतजार में लाएंगे तो ये आपकी अपनी गलती होगी। इस सूरत हाल में इस तरह मैंने कहा कि अल्लाह ताला अपनी निशानियों से पहचाना जाता है, तो अल्लाह ताला ने निशानियां आपको दिखा दी। जमात सुफा पाकिस्तान वहां उम्मीद है, इस वक्त जमात सुफा इंशाल्लाह पाकिस्तान का मुस्तकबिल है, हमारे भाइयों का मुस्तकबिल है, हमारी बहनों का मुस्तकबिल है, हमारे बुजुर्गों का मुस्तकबिल है, हमारे दीनी तबके का मुस्तकबिल है। इंशाल्लाह पाकिस्तान में जो ये सिस्टम लेकर आ रहे हैं, इससे पहले भी कर्जे लिए गए, हर हुकूमत ने कर्जे लिए, उसके लिए भी किए। पाकिस्तान में हम एक इस्लामी इंसानी हुकूमत लाना चाहते हैं। पाकिस्तान के तमाम तर मसाइल का हल जो है वो एक इस्लामी निज़ामी हुकूमत में, इस्लामी निज़ामी मईशत में है। हम एक सादा निज़ाम चाहते हैं पाकिस्तान में, मुनज़्ज़म इदारे चाहते हैं और मुत्तहिद पाकिस्तान चाहते हैं, जिसमें शिया सुन्नी देवबंदी बरेलवी सिंधी पंजाबी पख्तून पठानी का कोई जो है वो बलोची उनका कोई इख्तलाफ था, सब मुसलमान होकर सोचें। सूद के निज़ाम को पाकिस्तान के मईशत से खात्मा होगा, हमारे नौजवानों की हुनर और काबिलियत से फ़ायदा उठाया जाए पाकिस्तान में, हुनर और काबिलियत को फ़रोग दिया जाए, ना कि उनको डिस्करेज करके सिर्फ अपने बेटे को लीडर बनाने की कोशिश की जाए और बाकी के जो बेटे हैं उनके हाथों में झंडे देकर नारे लगाने के लिए उसके पीछे लगाया जाए। इंशाल्लाह पाकिस्तान में जिस तरह ये असेंबली इस वक्त सब सरमायादारों को टिकट्स मिले हैं, सरमायादारों के बेटों को टिकट्स मिले हैं, जिन दूसरों को टिकट्स मिले हैं, महालात वालों को टिकट्स मिले हैं,
जमात मुस्तफा ने एक रिक्शा ड्राइवर को टिकट दिया, एक आम गरीब आदमी को पालकगंज से टिकट दिया है, फैसला मोहम्मद गुजर को जो मेयर का उम्मीदवार है, किसी खान को नहीं दिया, किसी नवाब को टिकट नहीं दिया। एक खान को आपके खान नवाब की कुछ पार्टी मूल लीग वगैरह में है, एक खान नवाब आपके लोकल इलाके में होते हैं, तो हमने किसी खान नवाब को टिकट नहीं दिया। और मैं जब से लोग कहते थे आपकी पार्टी के पास वसाइल नहीं, बिल्कुल हमारी पार्टी के पास वसाइल नहीं, हम अल्लाह के तवक्कुल पर अल्लाह की इमदाद पर चलते हैं, और अल्लाह की मदद जिसके साथ होती है वो फिर हजबा बदल के मुजाहिदीन बन जाए। 313 मुजाहिदीन, 1000 काफिरों के ऊपर हारे, तो अल्लाह की मदद इंशाल्लाह हमारे साथ है। आयशा बिलाल अपने से कुछ नहीं चाहती, हमारा वो निज़ाम होगा कि खिलाफत में हजरत उमर के दौर में, हजरत उमर रज़ी अल्लाह अन्हु के दौर में हर एक अफसर से उसके असासे लिखवाए जाते थे। हमारे वज़ीर आज़म के असासों में वज़ीर आज़म बनने के बाद इजाफा हो गया रियासत मदीना के वज़ीर आज़म सरबराह के पास। तो हज़रत उमर के दौर में तमाम सरकारी मुलाज़मीन के असासे लिखवाए जाते थे, अगर इक़्तदार में उसके असासों में इजाफा हो जाता था तो उससे इंतसाब किया जाता था। वज़ीर आज़म इंतसाब करें उनके असासों में कैसे इजाफा हुआ, वज़ीर आज़म ने पर खुद लिखा होगा कि मेरे असासों में इजाफा हुआ, और करोड़ों अरबों का इजाफा हुआ। कौन कहता है वो सरदारी से सवाल करे, कौन नवाज शरीफ से सवाल करे कि आपके असासों में कैसे इजाफा हुआ, एक लोहे की भट्टी से आपका एक कितना इतफाक स्टील मिल्स जो है मतलब मुल्क में कैसे बन गए इकतदार में आने के बाद, आपकी बेटी शहजादियों की तरह जिंदगी गुजार रही है, बाहर मुल्कों से इम्पोर्टेड जूते और कपड़ों में और घड़ियों में वो बैठ कर गरीबों की बात करती है हमारी नवाज से। तो हमारा एक इंशाल्लाह एक इस्लामी फलाही निज़ाम होगा जिसमें हमारे नौजवानों का दिल को फरोग दिया जाए, हर एक अपना बच्चा समझा जाए, यानी कि मेरे बच्चों का मुस्तकबिल मैं ठीक करूँ, दूसरे बच्चे जो है आवाम रह, हर एक बच्चे को अपना बच्चा समझना होगा। दूसरी बात ये कि हमारे बुजुर्ग जो है उनकी रियासत की तरफ से कोई सरपरस्त नहीं होगा। अक्सर मैं जो बातें करती हूँ उनकी तैयारी को उसको मदद करके अगले दो तीन दिन के बाद उसको फिर इम्प्लीमेंट कर दें, अच्छी बात है लेकिन मदद की नीति अटल चाहिए। तो हम अपना मंसूर भी इंशाल्लाह पेश करेंगे जल्द, जो हमारा बड़ा ज़बरदस्त मंसूर है वो सबको इंशाल्लाह वापस मिलेगी, आप उसकी पूरी तरह सफल होंगे। हम तरीकाकार जो है, तरीकाकार हमारा नौजवानों के लिए क्या होगा, उनके जब तक वो रोजगार को नहीं मिलेंगे, हम नौजवानों को हुनर सिखाएंगे, हुनर के जरिए उनको पाकिस्तान की असासा बनाएंगे, जिस तरह जर्मनी में असासा होता है, जिस तरह चीन के नौजवान असासा होता है, बोझ नहीं बनते। यहाँ पे एक नौकरी के पीछे 50,000 लोग जो है पैसे, ये तमाम सब सिस्टम इंशाल्लाह ठीक करेंगे। और आयशा बिलाल तो MLA होकर मैंने अपने लिए कुछ फ्रॉड नहीं किया, अपने लिए कोई एम्बेजलमेंट को भी नहीं किया वहाँ पैसों से, क्योंकि वो अपने फिर आपसे निकालता भी नहीं, इसका आपको अल्लाह का पता होना चाहिए। तो पाकिस्तान के जो लोग हैं मैं उनसे ये कहती हूँ कि हमारे साथ ही हमारे पंजाबी के हमारे फॉलोअर्स हैं और हमारे अबाबील फोर्स है, DTI ने हमारे अबाबील फोर्स कॉपी किया, तो आप टाइगर फोर्स हिंदी होनी चाहिए, इंडी मैंने हमारा अबाबील फोर्स का मतलब किया तो स्ट्रीट क्राइम्स को खत्म करने के लिए, स्ट्रीट क्राइम्स भी गवर्नमेंट शोल है, पीपल्स पार्टी के दौर में शोल है, कराची में और सिंध में एक यहाँ पर इस वक्त यूपी में भी शुरू हो गई। तो कम अज़ कम नाम तो अपना ले दिया अबाबील फोर्स, तो अबाबील हमारे कारकुन जो है वो अबाबील लालपाक ने कोई अबाबील का लफ्ज़ इस्तेमाल किया, तो इंशाल्लाह ये जो अबाबील हैं ये बड़े बड़े हाथियों का मुकाबला करेंगे पाकिस्तान में। और आवाम को एक दफा फिर ये बताना चाहती हूँ, कोई आपको बड़ी जमात कहे कि हमारी पार्टी में आए मुझे 50,000 रुपये देंगे तो ठीक है, लड़ना भाई मैं उठूंगा, आपकी बातें मैंने बड़ी सुन ली, आपका इकतदार भी मैंने देख लिया, आपने हमसे पैसे भी बहुत खुद कर लिए, तो आप हमारे पैसों में से हमें
₹50-50,000 अगर आप देंगे तो ठीक है, ये आपकी अमली मदद होगी, बातों से नहीं, अमली मदद उनसे मांगे। अगर मैंने पैसे खाए होते तो मैं भी शायद आपको। दूसरी बात ये है कि हमारे मालकान के लोग तीन तरह का काम है, हमने पिछले से नाम तब्दील करके जब सुबह रखी है इलेक्शन कमीशन में उस नाम तब्दील का सिलसिला शुरू है और कागजात है। मेरी कोशिश ये थी कि हम पंजाबी इलेक्शन से पहले ही नाम तब्दील कर चूंगे, एक सरकारी प्रोसेस में टाइम लगता है, मैंने बार बार रिजल्ट किया इलेक्शन कमीशन को नाम साथ ही सारे जमा करवाए, तो इन शाला नाम भी जब यकीन दिलाऊंगी मैं कि 2023 के इलेक्शन में एक बाबरकत नाम के साथ हिस्सा लेंगे इलेक्शन में जब सुबह के नाम से, और इन शाला हमारा निशान भी होगा अलग रैकेट नहीं होगा, 2018 के इलेक्शन में रैकेट के निशान बलियाती इलेक्शंस खैबर पख्तूनख्वा के जो अभी 23 मार्च को होने वाले हैं, इसमें किस्मती से केवल लाइन पर निशान हमारा प्रोसेस है जब सुबह का नाम तब्दील नहीं हो सका इलेक्शन कमीशन में अभी कुछ दिनों में हो जाएगा, तो उसकी वजह से हमारे कैंडिडेट्स को फिर आज़ाद निशान आ रहा है, तो आप आज़ाद निशान पर जो हमारे कैंडिडेट्स हैं हमारे अवामीन हैं उनका साथ दें, और जब आप अपना फैसला सही करेंगे तो फिर आपकी तकदीर बदलेगी इंशा, तो मानसेरा से भी हमारे कैंडिडेट्स का एक इंशा उनके निशानों को भी हम फेसबुक पर लाएंगे, उनकी इलेक्शन कमीशन तारीख का निशान दर्ज किया हुआ है। तो दूसरा ये कि तरफ से जिला तरफ से हमारे साथ कुछ काउंसलर्स जुड़े हैं, पहले वो हमारे साथ आए जनरल काउंसलर्स और किसान काउंसलर, उनको शाम देर को और उनको ये मालूम हो गया है कि ये मुबारक बात है, तो इन शाला पाकिस्तान के लोगों की गरीब लोगों की और आयशा गुलारी जैसी बहन बेटी के उन्होंने हाथ को सपोर्ट किया, आयशा गुलारी आपके सपोर्ट के बगैर कुछ भी नहीं कर सकती, तो आपने आयशा गुलारी के हाथ को सपोर्ट किया है, तो मैं आपसे हौसलस का बहुत शुक्रिया अदा करती हूँ, करेक्ट हौसलस का, कि आप हमारे मुजाहिदीन। और मानसेरा से मैं अपनी मानसोपा के कैंडिडेट्स के लिए हमारे बात देना चाहती हूँ, हमारे एक खातून काउंसलर हैं गुलाब कावड़ा हुई है इन शाला, तो उनकी मैं मेरे साथ करवा देती हूँ, और ये हमारी कामयाबियाँ हैं जो शुरू होना शुरू हो गई, और जिस तरह एक बात की जा रही है कि हजारों मील का सफर एक चंद कदमों से शुरू होगा, जब तक चंद कदम आप लेंगे तब जाकर आपके हजारों मील का सफर वो चंद कदम जो है वो हम ले रहे हैं, सब हमारी छोटी आपकी पार्टी कमज़ोर लग रही है, कमज़ोर इसलिए नहीं है कि इंशाल्लाह पाकिस्तान के सब लोगों से रास्ते में जरूर, पंजाब से हमारे साथ लोग रास्ते में, लाहौर से हमसे लोग रास्ते कर रहे हैं, और वहाँ के जरूर पंजाब के हमारे सपोर्ट है, यहाँ पर मानसेरा की हमारी तंजीम बन गई है, हमारी मालगंज में तंजीम बन गई है, इंशाल्लाह करंट बनेगी, इंशाल्लाह इस्लामाबाद में हमारे लोग वहाँ पर मौजूद हैं, तो आप सब ने मिलकर हमारा साथ देना है इंशाल्लाह, और 2023 के इलेक्शन के लिए बहुत ही बुनियादी इलेक्शन की जीत है इंशाल्लाह, और 2023 के इलेक्शन अपनी भरपूर के साथ और एक पार्टी एक छोटी पार्टी में हमें ये करना चाहिए, ये छोटी पार्टियों का मेरा ये कहना पैगाम कि 10-10-20 साल से हमारी छोटी पार्टियाँ बहुत सी छोटी पार्टियां नई पार्टियां 300 की पार्टी से 10-10 साल हो गए 20-20 साल हो गए, तो इकतदार में आने के कोई चांस नहीं होती, आप इख्तियार में कोई चांस नहीं, तो मैं आपसे ये कहना चाहती हूँ कि
आयुष बनाने है वो आप में से, आप ये डेढ़ इंच की जो छोटी छोटी वस्तुएं हैं इसको तोड़कर आयुष बनाने की जरूरत।